सो फ्रेंड्स, अब मैं पीकर बताती हूँ ये पानी ठंडा हुआ कि नहीं। ट्रू रिव्यू देंगे, क्योंकि देखिए यूट्यूब पर वीडियो चले ना चले उससे कोई मतलब नहीं है, पर 2, 5, 10, 100, 200 जितने भी देखें उन तक कोई गलत मैसेज ना जाए, यही मेरा होता है। हम वही वीडियोस बनाते हैं जो बिल्कुल हम पहले टेस्ट करते हैं और फिर ये वीडियो डालते हैं। तो इतनी मेहनत हमने की, पर अगर ये पानी ठंडा नहीं हुआ तो ये वीडियो मैं नहीं डालूंगी। करो, टेस्ट करूँ हाँ, इसको? टेस्ट करो। टेस्ट एंड टेस्ट बोथ। और हो तो जाएगा उसमें पानी ठंडा? आज जरूर पानी ठंडा होगा, लिख के ले लो आप। लिख के ले लो? इतनी और मैं कह देती हूँ। अच्छा ठीक है, लिख कर और नीचे अपने दस्तखत कर देना। हाँ, कर देना। मेरा पता भी मैं आपको बता देती हूँ, आ जाना मेरे पास वहाँ पे। अच्छा अच्छा। हाँ, इतनी बात वैसी बात नहीं है कि भाई ठंडा नहीं होगा। तो आप यानी आ जाना, मेरे घर पहुँच जाना पड़ेगा। सारे पहुंच जाएंगे जो देख रहे हैं आप जाओ आपको। ना, कोई टेंशन नहीं, मेरे को ठंडा होगा पानी उसमें। और आपके साथ साथ मुझे भी लिखेंगे कि हाँ। कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। नहीं, वाकई काम करता है, पहले भी हमने किया है। और चलो आगे अपने वीडियो को स्टार्ट करें। कैसे कह रही हो? हाँ। आप फ्रिज का पानी पीते हो, हाँ। ठीक है, फिर सर्दी जुकाम हो जाता है। हाँ। आप इसको पियोगे सही तो बात आप है। सही रहोगे। और अब तो हो गए ना आप तैयार हाँ, हो गए वीडियो के लिए? हाँ, अब तो ठीक कोई दिक्कत नहीं है वीडियो में आने के लिए। सुंदर सुंदर बन गए। कह रही थी मैं तैयार होके नहीं आई, अब देखो कितनी अच्छी लग रही है। हाँ। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। पुरानी मटकी है जो, आपको नई मटकी लाने की कोई जरूरत नहीं है। अच्छा जो पुरानी मटकी है अपने घर में, अच्छा, जो इतना ठंडा पानी कर देती है, जो नई मटकी भी नहीं कर सकती है। क्या बात कर रहे हो? हाँ, ऐसी ही बात है। आप करके देखो, ट्राई करके देखो एक बार तो। तो फिर आप बताओगे हमारे व्यूअर्स को बताऊंगी ना कि कैसे करें? हाँ, मैं तो बता ऐसे नहीं हो मटके वालों का वो काम बंद कर दो आप। नहीं नहीं नहीं, उनका भी काम बंद नहीं होगा ना। आपका तो फ्रिज के वजह से पानी ठंडा रहेगा उसमें, पुरानी मटकी में। क्या बात कर रहे हो? हाँ, तो सही चलो, बात है। अगर ये दावा कर रही हैं तो आज हम इनसे सीखते हैं कि पुरानी मटकी में फ्रिज जैसा ठंडा पानी कैसे किया जाए। तैयार हो आप? हाँ, तैयार हूँ मैं। चलो। और मटके भी कितने महंगे हो रहे हैं, 80-80, 100-100 रुपए के मटके आते हैं, फिर भी पानी ठंडा नहीं होता। तो ये मटकी तो ये देखो मैंने फेंकने के लिए रखी है। तो है आपने, लेकिन नई मटकी लाने की कोई जरूरत नहीं है आपको। क्यों? पुरानी मटकी में कैसे होगा ठंडा पानी? ये ठंडा होगा, मैं आपको बताऊंगी कि कैसे ठंडा होगा। फ्रिज को भी फेल करेगी ये मटकी, इतना ठंडा पानी होगा। और अगर आपका दावा फेल हुआ तो? अगर ठंडा पानी नहीं हुआ, अगर गर्म हो गया, तो आपको मैं नई मटकी लाके मैं खुद खरीद के लाके दूंगी आपको। अच्छा अच्छा। हाँ। और उसकी जरूरत नहीं है, आप तो उसमें ठंडा करो और हम हमारे व्यूअर्स को बताएंगे कि पुरानी मटकी में फ्रिज जैसा ठंडा पानी कैसे कर सकते हैं। अभी मैं बताती हूँ आपको। चलो तो गाइस, ये मटकी मैंने फेंकने के लिए रखी थी और ये हमारी देखिए साल भर पुरानी मटकी है और दीदी दावा कर रही हैं से ये फ्रिज बनाकर रहेंगी। हाँ। ठीक है, तो चलो फटाफट से हमारे व्यूअर्स को बताओ कि कैसे आप इस मटकी में पानी ठंडा करोगे। अभी हम बताते हैं ना कैसे करते हैं। तो बताओ क्या क्या करना है इसमें। ये नमक है। अच्छा ये गुलाब जल है। अच्छा इस गुलाब जल को अपन मटकी के अंदर डाल देंगे। अच्छा, तो गुलाब जल से तो क्या होगा? गुलाब जल से मटकी में महक आने लग जाएगी। फिर अच्छा। वो आप पानी पियोगे तो खुशबू वाला तो आएगा। खुशबू वाला तो ये आएगा। जो मटकी पड़ी रहती है साल साल भर, 2-2 साल पुरानी होती है, तो उनमें महक आने लग जाती है, बदबू आने लग जाती है। हाँ। तो उसकी जो स्मेल है उसको एक गुलाब जल का पानी साफ कर देगा। हाँ। और नमक से आप, नमक क्या काम करेगा? नमक, ये पीछे इनके दरारे वरारे हो रहे हैं ना, छेद जो होते हैं जो हो रहे हैं, जब जो बंद साफ हो होते हैं। जाए, जगह से कुछ भी अपन रगड़ लेंगे नमक से, वो सब साफ हो जाएगी एकदम। देंगे। हाँ, अभी ये मटकी है ना, मटकी के छेद है। अच्छा, ये बंद हो नमक जाते लेंगे। हैं इसलिए पानी ठंडा नहीं होता। नहीं होता है। फिर इस नमक से अपन साफ करेंगे, तो छेद वे सब साफ हो जाएंगे, अच्छे से हो जाएंगे। अच्छा, इसलिए आप पोचे में भी नमक डालते हो कि हाँ, भाई साफ हो जाए। तो हाँ, कोई भी चीज जो नमक है गाइस, वो डिसइंफेक्टेंट होता है, कहीं भी आप डालोगे तो हाँ, वो उसको साफ कर देगा। साफ तो कर बिल्कुल देगा। सही दीदी। हाँ। तो ये जो नमक लिया है, दीदी बता रही थी हमने सेंधा नमक लिया है, हाँ। क्योंकि अगर हम नमक से धोएंगे तो लोग कहेंगे हम तो व्रत भी करते हैं, फिर मटकी के पानी से नहीं, व्रत ऐसा टूट कुछ नहीं जाएगा। होता है। तो सेंधा नमक से ये जो मटकी का पानी है वो व्रत में भी पीने लायक हाँ, हो जाएगा। हो जाएगा। तो चलिए, अगर ये दावा करती है तो ट्राई करते हैं। चलो दीदी शुरू हो जाओ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे? पहले अपन नमक लेंगे। अब देखो, 1 चम्मच है ना, मैं इसमें से गुलाब जल ले रही हूँ। अच्छा फिर मैं नमक में मिला रही हूँ। अच्छा, तो इसका एक गाढ़ा गाढ़ा घोल बनाना है। हाँ, इसका गाढ़ा गाढ़ा घोल बना के अच्छी तरह से मिक्स करना है। हाँ, इसको कर दिया, ये पर रगड़ेंगे। आप देखते जाओ। तो ये घोल कितना गाढ़ा होना चाहिए ताकि वो लगा रहे, दरदरापन इसमें रहे? ये इतना ही होना चाहिए। हाँ बिल्कुल ज्यादा। सही। और ये साफ साफ करने सा स्कॉच ब्राइट हमने लिया है। चलो फटाफट से करके बताओ दीदी। इसको- नहीं तो आपको आगे भी काम पे जाना है, वो सब यहीं आ जाएंगे, शूटिंग यहीं हो जाएगी अपनी खत्म। तो ये देखो, हाँ ये देखो, ये- पहले डुबो उसको, इसको डुबो के हम्म, और फिर अपन को ऐसे से करना है, रगड़ना है। रगड़ना है इसको। है तो रगड़ दो आप, पूरा इसको रगड़ दो। तो गाइस, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। जब भी हम मटकी को इस तरह नमक से रगड़ेंगे तो एक तो ये डिसइंफेक्टेंट हो जाएगी, मटकी में सारे कीटाणु जर्म जो भी मटकी में अगर कुछ होंगे वो खत्म हो जाएंगे।
साथ ही इसके जो पोर्स हैं जो ब्लॉक हो गए हैं जिसकी वजह से पानी ठंडा नहीं हो रहा वो एकदम खुल जाएंगे और फिर ठंडी हवा इसमें इंसर्ट होने लगेगी, आर पार जाने लगेगी और पानी हमारा हो जाएगा चिल्ड। तो यही वो साइंस है और यही दीदी का नुस्खा है। रीज़न इनको पता नहीं होगा वो मैं बता रही हूँ साइंटिफिकली, बट तरीका जो है वो जो ये लोग इस्तेमाल करते हैं बिल्कुल सही है। दीदी नए मटके को भी ऐसे हाथ डाल के रगड़ रगड़ के धोएं? नहीं नहीं भाई, अपन नया मटका लाते हैं ना, हाँ, उसको धोने की कोई जरूरत है नहीं। अच्छा, उसको बस ऐसे ही बिना हाथ डाले, मैंने सुना बिना हाथ डाले धो। हाँ, बिना हाथ डाले धोते हैं ना। क्यों? क्योंकि उसके अंदर छेद बंद हो जाते हैं। अच्छा, इसीलिए उसमें उल्टा होगा, उल्टा इसके तो है। अब बंद है इसलिए हम खोल रहे हैं। हाँ, और उसके बंद हो जाएंगे। बंद हो जाएंगे तो उसमें अच्छा। क्या है, नए नए लेके आते हैं ना, हाँ। उसमें पानी भर के ऐसे झकोल के उसको डाल देते तो हैं। तो हाँ। चलो अंदर से भी इसको अच्छे से धो। हाँ, अब हम अंदर ना ये पूरे को अंदर डाल देते हैं। तो बाहर से हमने अच्छे से रगड़ लिया, हाँ। अब अंदर से भी रगड़ लेंगे। अब पूरा डाल रहे हैं। ठीक है, ठीक है। ठीक है। आप मुझे बता रहे हो कि मुझे पढ़ा रहे हो? ऐसे? अब हम डाल दिया, अब रगड़ लो। अब हम घिस लेते हैं इसको अच्छी तरह। ठीक है, ऐसे अच्छे बर्तन भी घिसो ना और चमक जाएंगे। हाँ, तो इसलिए तो इसलिए इसे मटके को घिसना पड़ता है। नहीं, ये तो YouTube पे आ रहे हो जो खूब चमका रहे हो मटके को। हाँ, ऐसे तो मेरे चमकाना पड़ता है ना, इसलिए तो ठंडा पानी होगा इसमें। हाँ, तो ऐसे मेरे बर्तन भी चमकाया करो, ये हाँ, कह रही हूँ। चमक जाएंगे, आपके बर्तन भी चमका देंगे। ठीक है, अब एक बार मैं और रख देती हूँ हाँ रगड़ दो अच्छी तरह से। तो देखिए गाइस, ये जो नुस्खा है वाकई काम का। हमने पहले भी इसके वीडियोस डाले थे, आपको फ़ायदा मिला था, इसलिए आज जब दीदी ने कहा तो मैंने कहा चलिए फिर से एक बार इसका वीडियो बनाते हैं। और इस तरह दीदी ने अंदर बाहर से इस मटके को साफ़ कर दिया और जब ये धुलेगा तो एकदम नया जैसा लगेगा, है ना? एकदम नया नया, जरूरत ही नहीं नए मटके की। हाँ, तो नया देखिए आपके मटके लाने की पैसे। कोई जरूरत है ही नहीं। अब इसमें ठंडा पानी रहेगा बिल्कुल। चलो ठीक है, तो हमारा ये वीडियो बनाने का मतलब ये नहीं है कि लोग नया मटका ना खरीदे, बट अगर किसी के पास पुराना मटका है और कोई लाने की स्थिति में नहीं है, क्योंकि मैंने आपको बताया कितने कितने महंगे हैं, हाँ हाँ, और मान लीजिए 2-3 मटकी पड़ी है, फिर भी लोगों को लगता है कौन नया मटका लाए, तो वो ये नुस्खा इस्तेमाल करके ठंडा पानी कर सकते हैं। हाँ कर सकते तो चलो अब क्या करेंगे? हैं। हम इसको पहले धोएंगे, अच्छा, तो साफ हो जाएगी ये। साफ हो जाएगी। अब फिर उसके बाद तो यही पूछोगे क्या हमारे को? अंदर तो चलो ना। ये अब भगवान, दिखाते हैं आप मुझे पढ़ा रहे हो या मैं आपको, या मुझे आपको। डांट जब रहे हो? आप समझोगे ना इसका अच्छा। कि कैसे ठंडा होगा, चलिए कैसे नहीं होगा। चलिए मेरे चलो साथ। चलो अंदर चलो फटाफट। है कितना साफ नया स्कॉच ब्राइट मैंने दिया था, उसका क्या हाल हो गया? तो वाकई गंदगी निकलने वाली है। चलिए हाँ, तो दीदी अब बताओ। अब है ना, मैं इसको धोऊंगी अच्छा अच्छे तरह से, धोऊंगी इसको। ठीक है। ठीक है, वाह दीदी, ये तो धोते ही साफ लगने लग गई। एकदम साफ हो गया ना। तो देखिए गाइस, अभी ये आप- मटका आप कितना देख सकते हो। साफ सुथरा लगने लगा है। बिल्कुल दीदी, हो बिल्कुल गया नया का जैसा। बिल्कुल नया। सही ऐसा कह रहे थे मटका। आपने, मेरे जो पैसे बचाए ना वो मैं आपको दे दूंगी। ठीक है, मेरे को पैसे नहीं लेना है, मैं देखिए, आपको बता रही हूँ। इनकी नीयत भी कितनी अच्छी है, कह रही है, और- पैसे नहीं लेना बट लोगों का फायदा हो, अब इसलिए मैं फायदा बता होने रही के लिए कराया मैंने, चलो, कोई ठीक है। पैसों के लिए नहीं करा मैंने। हूँ। वाह, अब दीदी अब आगे क्या करना है? अब मैं बढ़िया पानी लूंगी बाल्टी में, अच्छा, साफ बाल्टी। साफ बाल्टी। हाँ, ये पीने के बाल्टी की पानी हाँ। है। इसको भर के क्या करेंगे? अब मैं इस मटके को इसमें गिला दूंगी। अच्छा, पूरा भर के इसमें डुबो देंगे। हाँ, तो डुबो इससे क्या होगा? इससे है ना पूरी इस मटके की पूरी गंदगी साफ हो जाएगी। तो ये कितनी देर के लिए करना है? ऐसे तो आप 2 घंटा भी रख सकते हैं, और अगर पूरा दिन रखोगे अच्छा, तो आपको इस मटकों को मैं फ्रिज बना के रख दूंगी। फ्रिज बना दोगे हाँ, फ्रिज इसको? बना वाह, क्या दूंगी। कॉन्फिडेंस। तो हमारे पास कौन सा टाइम नहीं है, तो चलो इसको 24 घंटे ही रखते हैं। तो 24 चलो। घंटे रखते हैं, ठीक है। चलो ठीक है, तो अब इसको हम बाल्टी को भरेंगे और 24 घंटे के लिए इसमें डुबो के रख देंगे, है ना? हाँ। चलो भरो। तो भर गई बाल्टी। हाँ, हाँ, तो मटकी इसमें डूब जाएगी क्योंकि बाहर पानी आएगा। तो ये दीदी इसमें मटकी को डुबो रही है। तो बाहर दोनों तरफ पानी होना चाहिए इसमें। अच्छा, ये अंदर भी भर गया और ये बाहर भी हो गया। हाँ। तो थोड़ा सा और भर सकते हैं अपन, है ना? हाँ, थोड़ा सा और भर सकते हैं इसमें से। ठीक है, फिर इसको ऐसा करो, बाहर अपन कल तक के लिए रख देते हैं, फिर कल आप आओगे जब अपन शूट कर लेंगे आगे की वीडियो। ठीक है ना? 24 घंटे रख के देखते हैं, इसको ढककर बाहर रख देते हैं। हाँ। ठीक है, क्योंकि अगर हमने अब टाइम लगाया तो आपके जो आगे जाना है ना काम करने वाले उनकी डांट पड़ जाएगी आपको। अरे वैसी वैसी कोई बात नहीं है, अपन तो सबसे प्रेम से बात करते हैं। हाँ, तो कोई आपको मना नहीं करता। हाँ। तो आज इतने वीडियो आपने बनाया उसके लिए थैंक यू। कल ये वीडियो हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है? 24 घंटे बाद। कल तक के लिए दीदी ने यहाँ इस बाल्टी को रख दिया है। अभी मैं इसे बड़ी सी थाल से ढक दूंगी और हाँ। कल 24 घंटे बाद हम इसको देखेंगे। हाँ। फिर पानी भरेंगे और अगर पानी ठंडा नहीं हुआ हाँ, तो फिर मेरा डबल काम करके जाना। डबल काम किया, 2 मटकी लाके दूंगी एक साथ। अच्छा, हाँ, क्या ये भी बात कॉन्फिडेंस है। ठीक है, अभी तो आप भाग लो, अभी तो हम जा रहे हैं काम पे। जाओ जाओ, फिर फोन कल आ गए। आएंगे, फिर और वीडियो बनाएंगे, आगे और देखेंगे। तो आपने पहली बार वीडियो बनाया ना? हाँ, मजा आया पहली बना बार के? पहली बार वीडियो बनाया, मजा आया बना के? हाँ, मजा आया ना, बहुत मजा मजा आया, आया। अच्छा लगा। आगे भी जाएगी, कोई चल। देखेंगे। हाँ, तो भाई फेमस हो पहली जाओगे, बार- हाँ, फेमस हो जाओगे, सब famous पहचानने हो लग जाएंगे। जाएंगे। तो ये जो मैंने पहला वीडियो डाला था हाँ। मटकी का, वो मैंने मेरी एक वो पहले दीदी आती थी सीमा दीदी, उनके साथ बनाया, तो वो 12 लाख गया। अच्छा। तो वो कहीं हॉस्पिटल जाती तो कोई ना कोई उनको पहचान ही लेता हाँ, था। हाँ।
तो इसी आशा से हम बनाते हैं कि आपको भी खूब लोग पहचाने। अच्छा, ऐसा नहीं है कि मैं खुले चेहरे में रहती हूँ, मैं तो 24 घंटा घूंघट में रहती हूँ, इतना तो मेरे को कोई पहचानेगा नहीं। तो आपके घर वाले मतलब फेमस भी हो जाओगे तो कोई नहीं पहचाने, कोई नहीं पहचानेगा मेरे को, और मैं तो वैसे ही खुश हूँ। अरे तो इतना सुंदर चेहरा है, क्यों घूंघट गाड़ के रहते अरे हैं? यार क्यों है, मेरा ससुराल है, इज्जत तो रखना पड़ता है ना। चलो अपन देखिए खानदान आज वाले के हैं, जमाने इज्जत में वाले हैं। देखिए जो इंसान घूंघट में भी इतना खुश रह सकता है और हम सब तरह की आज़ादी होते हुए भी हाँ। खुश नहीं रहते। तो देखिए ये बीच बीच में छोटी छोटी टिप्स मैं इसलिए दे रही हूँ क्योंकि लाइफ जो है हमारी बहुत डिफिकल्ट हो गई है और ऐसे लोगों से वाकई सीखने की जरूरत है। चलो दीदी जाओ भाग लो। अब हम काम करने जा रहे हैं। ओके बाय। बाय। आज के लिए इतना ही। जय श्री कृष्णा दीदी, आ गए आप? हाँ आ गया ना। और आपकी वो मटकी संभाल लें, कल जो भिगो के गए थे पानी में, और आपका जो नुस्खा है वो आगे कंटिन्यू करते हैं। चले फिर? हाँ चले। चलो। चलो। और हो तो जाएगा उसमें पानी ठंडा? आज जरूर पानी ठंडा होगा, लिख के ले लो। लिख के ले लो? इतनी और मैं कह देती हूँ। अच्छा ठीक है, लिख कर और नीचे अपने दस्तखत कर देना। हाँ कर देना। मेरा पता भी मैं आपको बता देती हूँ, आ जाना मेरे पास वहाँ पे। अच्छा अच्छा। हाँ इतनी बात, वो ऐसी बात नहीं है कि भाई ठंडा नहीं होगा। तो आप यानी आ जाना, मेरे घर पहुँच जाना भले। सारे पहुंच जाएंगे जो देख रहे हैं आप पहुँच जाओ ना, आपको। कोई टेंशन नहीं, मेरे को ठंडा होगा पानी उसमें। और आपके साथ साथ मुझे भी लिखेंगे कि हाँ। कुछ नहीं हुआ कुछ नहीं हुआ। नहीं वाकई काम करता है, पहले भी हमने किया है। और चलो आगे अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए गाइस, ये हमने 24 घंटे के लिए, जैसे कि दीदी ने कहा था, इसको मटकी को भिगो दिया है। और पानी भी कुछ ऐसा दिख रहा है कि सारी मटकी की जो गंदगी है वो निकल गई है और इसके पोर्स भी खुल गए होंगे और ये पुराना मटका नया जैसा हो गया है। तो ये जो बाल्टी का पानी है इसका क्या करें हम? ये वेस्ट जाएगा? वेस्ट क्यों जाएगा, गमलों में डाल दो। अच्छा। किसी में डाल दो। हाँ मिट्टी का ही तो हाँ, है, या मिट्टी फिर का- धुलाई कर लो। हाँ चलो क्या फर्क पड़ता मतलब है? यही है कि पानी आप जानते हो कितना कीमती है आज की तारीख में, तो हम इसे वेस्ट नहीं करेंगे। एक बूंद भी बहुत अपने लिए है, मानती हाँ, चीज आप तो रहता है। भरते ही हो नीचे से हाँ। ला ला के अपने घर जब में। भी तो कह रही हो ना, हमारा पानी की बहुत कमी है, इसीलिए हम कह रहे हैं पानी को वेस्ट नहीं करना, गमलों में डाल दो। ठीक इसी है, में काम ले वही लो। मैं सोच रही थी, मैंने कहा कहीं लोगों को लगे कि इतना पानी वेस्ट हो गया। नहीं, नहीं, तो नहीं। चलिए इस मटकी को निकालिए और ताज़ा पानी अभी आ रहा है उससे इसको भरिए। ठीक है। इसको गमलों में डालो पहले। तो दीदी अपन भारी मतलब रोशनी में अच्छा वीडियो आ रहा है, नहीं तो पानी अंदर भरते। तो यहाँ ताज़ा पानी आ रहा है, आप भरो। और फिर इस पानी को हम कब यूज़ में लेंगे? 1 से 2 घंटे में हो जाएगा ठंडा? हाँ हो जाएगा। ठीक है, तो आप सब काम कराओ। और या फिर हम ऐसा करते हैं, मैं तो पी के देखूंगी, कल जब आप आओगे, क्योंकि अभी आपको आगे जाना है, तो फिर अपन इसका आगे का वीडियो बनाएंगे। तो चलो भर लो इसको फटाफट। चलिए दीदी, मटकी हमने भर दी। अब मैं इसको अंदर रखती हूँ। हाँ। और तो इसको खुली हवा में रखो। तो अच्छा, ठंडा जहाँ हवा पानी- है तो हाँ। मतलब हवा जाती रहेगी तो हाँ। ये मटके से ठंडा पानी होता रहेगा। हाँ। बट अगर बाहर हम नहीं रख पा रहे कोई, तो अंदर भी रख ही सकते हैं। हाँ रख ही सकते हो, पंखे के पर हवा में। बाहर रखेंगे तो ज्यादा अच्छा हाँ, आएगा। ओके। तो चलो थैंक यू, आपने हमने कल से वीडियो शुरू किया, आज उसके आगे का पार्ट किया। अब कल मैं आपको बताऊंगी कि आपका ये दावा सही निकला कि गलत। मैं ऐसे कह रही हूँ, हाँ। आप फ्रिज का पानी पीते हो, हाँ। ठीक है, फिर सर्दी जुकाम हो जाता है। हाँ। आप इसको पियोगे तो सही आप बात है। सही रहोगे। और ये बात बहुत अच्छी बोली। और फ्रिज के पानी से देखो नुकसान भी करता नुकसान है, होता हम है। बाहर धूप में ज्यादा ठंडा पानी पी लेते हैं। हाँ। तो ये मटके का इसमें हेल्थ प्रॉपर्टीज भी होती है कि मटके की सुगंध आती है, मटके हाँ। की अपनी मिट्टी की खासियत होती है, हाँ। जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती अच्छा है। थैंक यू। अब ये मटकी मैं रख देती हूँ अंदर, क्योंकि बाहर बंदर आते हैं। हाँ। अंदर रख देती हूँ। और मैं ना इतनी और कहती हूँ, फ्रिज का पानी मत पिया करो। इस हाँ, मटकी चलो का इनको अच्छा रहता है। दरखास्त है, क्योंकि ये खुद गला खराब करके आई है इसका पानी पी के, आगे जब भी वाली तो, इसीलिए तो हमारा नुकसान होता है और किसी सही बात है। और फिर दवाइयाँ लो तो हाँ। शरीर खराब होता है। हमारे को सर्दी जुकाम हो गया फ्रिज का पानी पी के। इसीलिए हम ये- मटकी का पानी यूज करेंगे, हम वो पियेंगे अब। वो भी पुरानी मटकी वो का। भी पुरानी मटकी उसको का, नहीं करके। नई मटकी का तो नहीं चाहिए, पुरानी मटकी का सही लगता है पानी। चलो, तो बहुत ही अच्छा वीडियो बन गया, आपने हमारे साथ दिया और मुझे भी आपके साथ वीडियो बनाने में बहुत मजा आया। अब आप जाइए, आंटी का फोन आ गया। ठीक है, हम काम और- करने जा रहे हैं। हाँ, और फिर कल मिलते हैं। बाय बाय। कल मिलेंगे और फिर बताएंगे हमारे दर्शकों को कि ठीक है। पानी ठंडा रहा कि नहीं। ठीक ठीक है दीदी, बाय। बाय। यहीं से निकल लो, यहीं से निकल चप्पल लो। तो पहन के जाओ ना। अच्छा, वो वाली पहन पक जाओ। नहीं नहीं, पहन के जाओ। वो क्या होता है, किसी का फोन आ जाता है ना, तो ऐसा लगता है कि भाई जाओ, दूसरे का अच्छा, काम अच्छा। अटका हुआ है। नहीं, हाँ, वो हमारे को जल्दी बुलाते हैं ना, इसलिए 9:30 बजे जाना पड़ता है। ठीक है, बाय। बाय। ओके। ओके दीदी, आ गए आप? हाँ, जैसी हाँ, चलो, अब आज आपकी वो टेस्ट कर ले, मटकी में ठंडा पानी हुआ कि नहीं हुआ, फिर आज ही मुझे वीडियो डालना है। और ये इसका नाम क्या है? ये आपकी बेटी है हाँ, मेरी बेटी है ना गुनगुन। गुनगुन, चल देखते हैं आज मम्मी की मटकी क्या कमाल करती है। ठीक है, ठीक है। चलो। तो यहाँ मैंने मटकी दीदी ने भरी थी जो अंदर रख दी है, और अब मैं इसमें 1 गिलास पानी भरती हूँ और फिर आपको दूंगी इसका ट्रू रिव्यू। और जैसे कि आप देख सकते हैं पानी हमारा कैसा हुआ है ये पता चलेगा। मैंने इसको अभी यूज़ नहीं किया है। और इसे एक बात और मैं बताती हूँ, अभी तो मैंने इसको ऐसे ढक रखा है क्योंकि इसका जो मिट्टी का बर्तन था वो टूट गया था। अगर हम दीदी इसमें मिट्टी का बर्तन रखें अच्छा,
और उसके उसके उसमें भी पानी भर दें। मतलब ये जो मिट्टी का घड़ा हम ढक रहे हैं, मिट्टी के बर्तन से ढकें हाँ। और उसको भी पानी से भर दें तो ज़्यादा ठंडा होगा पानी। हाँ, ज़्यादा है ना, ठंडा। पिछली बार हमने ऐसे ही किया था। तो चलो पानी पीते हैं और आपको बताते हैं। अब मैं इसमें पानी डालती हूँ और देखते हैं इसका कमाल। तो बाहर चलते हैं, दीदी बाहर ले आओ ग्लास। तो दीदी तैयार हो? हाँ। ये ग्लास लेके भर तो मैंने दिया, पर ग्लास लेके दीदी खड़ी है कि इसको जल्दी पियो और बताओ कि सही हुआ कि नहीं हुआ। तो अब मैं पी के बताती हूँ। अब कई लोग तो ऐसे करते हैं दीदी, यूट्यूब में देखा है। अच्छा। जो फ्रिज का पानी रहता है ना, अच्छा। जो मटके का पानी निकाल देते हाँ हैं, हाँ। तो उस गिलास में डाल देते हैं। अच्छा, यूट्यूब पे दिखाने के हाँ, लिए। तो ऐसे देखते हैं, देखो कितना ठंडा हुआ है, तो वो हाँ। तो पसीने के जैसे आएगा ही सी ना। अच्छा, वो जो ग्लास में दिखता है स्टील के हाँ। ग्लास में कि भाई बर्फ का पानी है। हाँ। तो देखो, हमें लोगों को सही सही बताना है। अब अपन भी चाहते तो हाँ। स्टील के ग्लास में डाल देते और डाल बताते देते। देखिए क्या चिल्ड पानी हो रहा क्या है। चिल्ड पानी बट हो रहा है। हमें सही बताना है लोगों को कि हाँ। ठंडा पानी होता है और मटकी का पानी कभी भी इतना ठंडा नहीं होता कि ग्लास के बाहर तक उसकी जो ठंडक है वो आए। सही कहा ना आपने? सही कहा। तो हम बिल्कुल सही बताएंगे और अब मैं पीकर बताती हूँ। सो फ्रेंड्स, अब मैं पीकर बताती हूँ ये पानी ठंडा हुआ कि नहीं। ट्रू रिव्यू देंगे, क्योंकि देखिए यूट्यूब पर वीडियो चले ना चले उससे कोई मतलब नहीं है, पर 2, 5, 10, 100, 200 जितने भी देखें उन तक कोई गलत मैसेज ना जाए, यही मेरा होता है। हम वही वीडियोस बनाते हैं जो बिल्कुल हम पहले टेस्ट करते हैं और फिर ये वीडियो डालते हैं। तो इतनी मेहनत हमने की, पर अगर ये पानी ठंडा नहीं हुआ तो ये वीडियो मैं नहीं डालूंगी। और दीदी करूँ? हाँ करो, टेस्ट करूँ हाँ, इसको? टेस्ट करो। टेस्ट एंड टेस्ट बोथ। वाकई गाइस, मेरा वीडियो है, मेरा चैनल है, इसलिए नहीं बोल रही कि इसमें पानी ठंडा हुआ है। और नहीं करती कि फ्रिज जितना ठंडा पानी है, देखिए जो भी ये सब बोलता है वो झूठ है। बट यस, मटकी में जैसा ठंडा पानी होता है, नई मटकी में भी हम लाते हैं, उससे भी चिल्ड पानी ये हो गया है। ये मैं कॉन्फिडेंटली कह सकती हूँ और आप ट्राई करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। इसीलिए वीडियो हमने बनाया ताकि जो भी हम यूज़फुल टिप्स हैं आपको हमारे चैनल पर दे सके। आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अब दीदी को थैंक यू कहने का वक्त है। और जैसे कि दीदी ने कहा कि फ्रिज का पानी कितना नुकसानदायक होता है बच्चों को भी। फ्रिज के पानी पीने से हमारी इम्यूनिटी कम होती है, हमें सर्दी जुकाम हो जाती है। इसीलिए बाहर से जब भी बच्चे खेल कर आएँ तो मटकी का पानी ही उन्हें देना चाहिए। और पानी अगर मटकी में ठंडा नहीं होता, कैसे करना है वो हमने आपको बता दिया। तो इट्स टाइम टू से थैंक्स टू दीदी और इस वीडियो को एंड करते हैं। तो दीदी, आपने हमारे लिए ये वीडियो बनाने में हेल्प करी, हमारे व्यूअर्स को बताया कि जैसे आप मटकी में ठंडा पानी करते हैं और वाकई ठंडा पानी हुआ है। कुछ भी झूठ हम हमारे चैनल पे नहीं दिखाते हैं, इसीलिए हमने ये वीडियो बनाया और आपने इस वीडियो को बनाने में हेल्प की। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब आप बताइए आपको कैसा लगा वीडियो बना के? बहुत अच्छा लगा मुझे। अच्छा लगा ना? ऐसा है ना, ऐसा लग रहा होगा मैं तो हीरोइन बन गई। हीरोइन बन गई ना। अब कहाँ जाऊंगी क्या पता। हाँ, ये वीडियो कितने तक पहुँचे ये तो देखो, ये तो सब कहाँ तक पहुँचे क्या पहुँचे ये सब भगवान के हाथ में है। हमने हमारी मेहनत करी, सही बात बताई, आगे हम ईश्वर पे छोड़ते हैं। और ऐसे ही होता है कि जैसे गीता में भगवान ने क्या, कर्म करो फल की इच्छा मत करो। अब जिन तक भी ये वीडियो पहुँचेगा उनको निराशा नहीं होगी, क्योंकि पानी वाकई ठंडा होगा। क्यों, तूने भी पिया ना? ठंडा हुआ ना? ये भी कह रही है वाह। आप भी बोल दो जैसे हम हमेशा बोलते हैं, लाइफ इज ब्यूटीफुल। ब्यूटीफुल नहीं, ब्यूटीफुल। ब्यूटीफुल। और आपके लिए तो ड्यूटीफुल है ही, क्योंकि आपको सबकी ड्यूटी बजानी है। चलो, थैंक यू। तब भी खुश है। बाय। थैंक यू। सो होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और मिलेंगे फिर यहीं और कहाँ, तड़का विद स्टाइल। बट टिल देन खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए एंड याद रखिएगा, लाइफ इज़ ब्यूटीफुल। बाय बाय।